Hello students, today we will study train poem from our NCERT class 3rd English Marigold book. Okay, so this poem is completely based on train and how it travels and what it carries. Okay, so before starting the poem, let I tell you what is train. ट्रेन इज द मीन्स ऑफ कम्युनिकेशंस, ठीक है ना, जहाँ पे हम लोग ट्रांसपोर्टेशन करते हैं ना, एक जगह से दूसरे जगह ट्रैवलिंग हो, चाहे वो पैसेंजर का ट्रैवलिंग हो, चाहे वो सामान ले जाना हो, उसमें हम लोग बहुत तरह का मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन यूज करते हैं. उन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन आप लोगों ने डेफिनेटली ईवीएस बुक में पढ़ा होगा. उन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में से एक आपका ट्रेन है, और ट्रेन जो सबसे लंबा होता है जो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है. ओके, so completely this poem is based on train and what it's carry, यानी क्या ले जाता है and how it's travel, यानी कैसे travel करता है. Okay, so let's start this poem. Over the mountains, over the plains, over the rivers, here comes the train. So what this say कि ट्रेन माउंटेन्स को पार कर, पहाड़ों को पार कर, ओवर द प्लेन्स यानी प्लेन एरिया को पार कर, ओवर द रिवर्स नदियों को पार कर ट्रेन आती है. हियर कम्स द ट्रेन मीन्स ट्रेन आती है. Carrying passengers, carrying mails, bringing their precious loads in without fail. Carrying passengers यानी जो यात्री होते हैं, जो ट्रेवल करते हैं ना, उन लोगों को लेके आना. Carrying mails यानी जो आपका लेटर्स पोस्ट होते हैं ना, उस तरह के चीजों को लेके आती है ट्रेन. Bringing their precious load यानी बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो होती है, जो मूल्यवान चीज जिसे हम लोग कहते हैं प्रीशियस लोड्स यानी सामान. इन विदाउट फेल यानी कभी रुकती नहीं है. Thousands of freight cars all rushing on through day and darkness, through dusk and dawn. Okay, now see, thousands of freight cars यानी मालगाड़ी जो होता है ना, ट्रेन का जो होता है ना मालगाड़ी, उसको हम लोग कहते हैं आपका freight cars. All rushing on through day and darkness यानी क्या होता है, जो ये जो ट्रेन जो है, ठीक है, ये आपका रुकता नहीं है. ठीक है, चाहे वो दिन हो चाहे वो रात हो. डे एंड डार्कनेस यानी चाहे वो दिन हो या चाहे वो आपका रात हो, आपका ये जो ट्रेन है ये आपका नॉन स्टॉप ट्रेवलिंग करते रहते हैं. ठीक है, थ्रू डस्क एंड डॉन. ठीक है, अब आपको पता चलना है कि डस्क जो है उसका मीनिंग क्या है. ओके, डस्क एंड डॉन का जो मीनिंग क्या है, तो आपको बता दो. डस्क जो है आपका शाम का समय, और डॉन जो होता है आपका मॉर्निंग टाइम. डस्क जब सूरज ढल जाता है, डॉन जब सूरज उगती है. ठीक है ना, जो उठता है सनराइज का टाइम है और डॉन है, और सनसेट का टाइम क्या होता है आपका डस्क. ओवर द माउंटेन्स, ओवर द प्लेन्स, ओवर द रिवर्स, हियर कम्स द ट्रेन. वही सेम लाइन, माउंटेन को पार कर, प्लेन्स को पार कर, रिवर्स को पार कर ट्रेन आती है. समझ में आया ट्रेन पोएम? This was the train poem. What you have to do, you have to learn this poem in your home so that you can write it in your examination. Clear this one? So okay, let me move and see what questions are given in this poem. See, there are 4 questions given in this poem. First one, where do the trains run? What are the precious load that they carry? Okay, let I do one thing. There are 4 questions given in this poem. So one by one, let me see the question and answers. I will explain all the answers and what is the meaning of those answers. ठीक है, आंसर्स को मैं समझा देता हूँ और उसका मीनिंग क्या है. फर्स्ट वन, where do the trains run? ट्रेन्स कहाँ रन करते हैं? ट्रेन्स रन ओवर द माउंटेन्स, प्लेन्स एंड रिवर्स, जो पे हम लोग पोएम में मेंशन किया था, पहाड़, प्लेन और रिवर को पार कर. What the precious load that it carry? They carry passengers, parcels, letters, etc. You can write the mails also. सेम ही बात है. ठीक है ना, ऐसा precious loads भी लेके जाता था. When do the trains travel? Runs. अब ट्रेन्स कब रन करता था? कोई दिन रात था ना. The trains run through the days and nights. चाहे वो दिन हो चाहे वो रात हो, ट्रेन नेवर स्टॉप्स. आप लोग ट्रेन में अगर ट्रेवल करते हो तो आप लोग को पता चल जाएगा ये. ठीक है. What is dusk and dawn? Dawn is the time when the first ray of sun touch the earth. सूरज उठने का टाइम. एंड डस्क इज द टाइम when the sun sets. और डस्क कौन सा टाइम को कहते हैं? जब सूरज ढल जाता है. क्लियर? नोट इट डाउन इन योर कॉपी एंड लर्न द क्वेश्चन आंसर्स along with the poem. Clear? Thank you.